नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर आर.के. सिंह और आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज हम बात करेंगे एक आम समस्या के बारे में जो हमारी नींद और स्वास्थ्य को प्रभावित करती है, जो है स्नोरिंग या खर्राटे, जो है हमारी नींद के दुश्मन। आपने शायद इस बारे में सुना होगा, लेकिन आज हम इसमें किए जाने वाले टेस्ट, ट्रीटमेंट और कॉम्प्लिकेशंस के बारे में गहराई से समझने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। स्नोरिंग एक आम समस्या है जो नींद के समय सांस लेने में तकलीफ का कारण बनता है। जब हमारी सांस नॉर्मल से बढ़कर हो जाती है और हवा के रास्ते में रुकाव होता है, तो उस स्थिति में हमारे गले के अंदर के टिश्यूज वाइब्रेट करते हैं, जिससे एक सुरसुराती सी आवाज उत्पन्न होती है जो स्नोरिंग के रूप में जानी जाती है। यह आवाज हवा के रास्ते में बाधा या ऑब्स्ट्रक्शन से होती है, जैसे कि नाक का ब्लॉकेज या गले का रिलैक्स हो जाना। स्नोरिंग सभी एज के लोगों में हो सकता है, लेकिन ज्यादातर लोगों में ये अधिक वयस्क होने पर होता है। स्नोरिंग कुछ लोगों में तो ओकेशनल होता है, लेकिन जबकि दूसरे लोगों में यह एक नियमित समस्या बन जाती है, जो आगे बढ़कर नींद की बीमारी जैसे कि स्लीप एपनिया सिंड्रोम तक पहुंच सकती है। सबसे पहले हम बात करेंगे टेस्ट फॉर डायग्नोसिस के बारे में। स्नोरिंग को डायग्नोज करने के लिए कई तरह के टेस्ट किए जाते हैं, जिससे डॉक्टर सही ढंग से समस्या का पता लगाकर उसका उपचार कर सके। कुछ प्रमुख टेस्ट जो हैं वो है स्लीप स्टडी या पॉलीसोमनोग्राफी। यह टेस्ट स्नोरिंग और स्लीप एपनिया के डायग्नोसिस को करने के लिए किया जाता है। इस टेस्ट में व्यक्ति के नींद के दौरान अलग अलग पैरामीटर्स जैसे कि सांस की गति, ब्लड प्रेशर, पल्स रेट, मसल टेंशन, आई मूवमेंट, नींद की क्वालिटी, ऑक्सीजन लेवल और हवा के रास्ते में किसी भी रुकाव का पता लगाया जाता है। नंबर 2 है फिजिकल एग्जामिनेशन। डॉक्टर एक थॉरो फिजिकल एग्जामिनेशन करता है, जिसमें नाक, गले और मुंह के आसपास के हिस्सों का एग्जामिनेशन किया जाता है। इससे किसी भी ब्लॉकेज या एनाटॉमिकल एबनॉर्मलिटी का पता लगाया जाता है, जो स्नोरिंग का कारण बन सकता है। नंबर 3 है नेजल एंडोस्कोपी। अगर नाक का ब्लॉकेज या डिफॉर्मिटी की शंका हो तो डॉक्टर नेजल एंडोस्कोपी करके नाक के अंदर की स्थिति को देखता है। इस टेस्ट में एक फ्लेक्सिबल ट्यूब एंडोस्कोप नाक के अंदर डाला जाता है, जिससे नाक के अंदर की स्थिति का पता लगाया जा सकता है। नंबर 4 है एलर्जी टेस्टिंग। कभी कभी स्नोरिंग के पीछे एलर्जी भी हो सकती है। इसके लिए एलर्जी टेस्टिंग किया जाता है, जिससे किसी भी स्पेसिफिक एलर्जी का पता लगाया जा सके और उसका इलाज हो सके। नंबर 4 है ब्लड टेस्ट। ब्लड टेस्ट करके कुछ समस्याओं का पता लगाया जा सकता है, जैसे कि थायराइड डिसऑर्डर्स या फिर विटामिन डेफिशिएंसी। नंबर 5 है सीटी स्कैन या एमआरआई। अगर किसी बड़े रुकाव या नेजो और नेजोफेरेंजियल एब्नॉर्मलिटी की शंका हो तो सीटी स्कैन या एमआरआई करके उस बीमारी का पता लगाया जा सकता है और अंदर की स्थिति का देखा जा सकता है। इन टेस्ट के माध्यम से डॉक्टर सही डायग्नोसिस बनाकर स्नोरिंग की समस्या के कारण को समझने का प्रयास करता है, ताकि सही उपचार किया जा सके। तो दोस्तों, आज हमने समझा स्नोरिंग के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट सेक्शन में लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद और स्वस्थ रहें।